बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरेबिया में मौसम बदलता रहेगा और ऐसा बदल रहा है, पिछले 5 सालों में हमने खुद ऐसा कुछ देख लिया है जो पहले नहीं देखा था। बहुत से लोग भी, बल्कि सऊदी भी अब कह रहे हैं कि खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट रियाज़, जहाँ पे कुछ ऐसे मनाजिर देखे गए हैं जो इससे पहले नहीं देखे गए। सर्दी ज़रूर पड़ती है रियाज़ के अंदर, लेकिन ऐसे मनाजिर अगर आपने कभी देखे हैं तो ज़रूर बतलाइए। बर्फ़बारी हो रही है कि खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात कर रहे हैं जनाब। हम कोई तबूक की या अबहा ख़मीस की बात नहीं कर रहे, बल्कि ये सऊदी अरब का सेंट्रल इलाका है रियाद, जहाँ पे इतनी गर्मी पड़ती है, इतनी गर्मी होती है कि वो गाड़ी के टायर जो हैं वो गर्मी से जवाब दे जाते हैं गर्मियों के अंदर। तो यहाँ पे सर्दी तो ज़रूर पड़ती है, लेकिन इस कदर कभी सर्दी नहीं पड़ी कि यहाँ पे बर्फ़बारी हो रही हो। अगर आपने कभी ऐसा मंज़र देखा है तो ज़रूर बतलाइए। फ़िलहाल तो ये कुछ वीडियोज़ हैं, ज़रा आप देख लीजिए, फिर बात करते हैं। مدير مطار مكة. मैंने जब सोशल मीडिया पे इनकी वीडियोस देखी तो यकीन करना मुश्किल था कि क्या यार वाकई रियाज़ के अंदर ये सीन चल रहा है। तो फिर बहुत से अकाउंट्स ने और वेरीफाइड अकाउंट्स ने इस इंफॉर्मेशन को शेयर किया था, तो मैंने कहा कि अब तो मानना पड़ेगा कि वाकई ऐसा हुआ। आप रियाज़ में रहते हैं, क्या आपने गुज़श्ता रोज़ यानी 7 जनवरी को ये मामला कहीं देखा? रियाज़ एयरपोर्ट या कुर्बो जवार में क्या आपने बर्फ़बारी होती देखी? अपनी राय आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और आप इस वक्त सऊदी अरब के किस इलाके से हैं? आपके पास सर्दी की सूरत हाल क्या है? बारिशों से बचे हुए हैं? अपने मौसम की सूरत हाल हमें ज़रूर लिखिएगा। और सऊदी अरब के अंदर आपने जब आए थे मौसम कैसे देखे, और अब आप क्या समझते हैं कि मौसम किस हद तक सऊदी अरब में बदल चुके हैं? अपनी राय आप कमेंट में ज़रूर दीजिएगा।